बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू एनिमल सक्सेस यूट्यूब चैनल। व्यूवर्स, मैं हूँ राना जैनुल आबिदीन और लोकेशन है जी डिस्ट्रिक्ट विहाड़ी। सर्दी जो है वो अपने आगाज़ से लेकर इख्तिताम तक इसने इस दफ़ा जो है बकरी फार्मिंग के अंदर बड़ा नुकसान किया है। इवन अब गर्मियाँ जो हैं वो भी आगाज़ हो चुका है। अच्छी खासी गर्मी होती है अब दिन में भी रात में भी, लेकिन अभी तक जो है वो बीमारियों का अटैक कुछ इस तरह का है। गाहे बगाहे फार्म्स जो हैं उनके ऊपर बीमारियां अटैक कर रही हैं और नुकसान हो रहा है। रिसेंटली एक हफ़्ते की जो कंडीशन है वो आपके सामने रखूँगा कि 7 से 8 दिन के अंदर 3 जानवर मेरे एरिए में जो मेरी नज़रों के सामने बिल्कुल तंदुरुस्त थे, 2 से 3 दिन बीमार हुए और एक्सपायर हो गए। वो स्टोरी आपके सामने रखूँ। सबसे पहले तो इधर मेरी हमसाइगी में ही आपने अक्सर वीडियोस देखी हैं। यासर भाई के पास एक पट थी नागरी, उनके जानवर आपने सारे देखे हुए हैं। 2 दांत थी जी मुंह से, तकरीबन 13-14 महीने उसकी एज थी, फ्रेश 2 दांत थी और बड़ी लाजवाब किस्म की पट थी। वो 2 से 3 दिन बीमार हुई और कल जो है वो एक्सपायर हो गई, मर गई। हुआ अब उसको क्या जी, वो चूँकि उनकी शॉप है तो एक तो ये ईद के दिनों में ये जो गारमेंट्स वाले हैं इनके पास रश होता है, इस वजह से वो खुद इतनी ज़्यादा एहतियात ना कर सके। और दूसरा जो है कि मुंह उसका पका था उनके मुताबिक, यानी वो मैंने देखी नहीं उस कंडीशन में, मुझे आज ही पता चला जब वो एक्सपायर हो गई। क्योंकि वो मेरे साथ है तो इसलिए मैं पहले नंबर पर उसको रख रहा हूँ। 2 और केसेज इस तरह के। तो वो ये कहते हैं कि मुँह उसका पका था, 1-2 दिन उसने खाया नहीं और उसके बाद उसको अफारा हुआ। हमने कोशिश की उसको दूध पिलाने की, एक टाइम उसने दूध पिया और दूसरे टाइम वो दूध भी नहीं पी सकी। उसको ज़बरदस्ती दूध पिलाया और उसके बाद उसको अफारा हो गया, पेट में गैस सी हवा सी भर गई, यानी बकरी जो है वो ब्लॉक हो गई और ब्लॉक होने के बाद जो है वो गिर गई, उठने से कासर हो गई और वो जो है उसने सेकेंड डे उसकी सांस जो है वो ख़त्म हो गई, यानी वो मर गई, एक्सपायर हो गई। यानी तकरीबन वो ये कहते हैं कि 2 से 3 दिन लगे हैं इस कंडीशन में, यानी वो सुस्त हुई है और बैठी है और मर गई। एक ये केस है। दूसरे जी 2 जानवर एक ही फार्म के ऊपर यहाँ पे हमारे सराउंडिंग में 2-3 एकड़ के अंदर ही, यानी मैं अपने एरिया की स्टोरी ही आपके सामने रख रहा हूँ। उनके पास 2 जानवर, ये एक फ़ीमेल बड़ी बकरी और एक बकरा जो है कुर्बानी का, ये एक्सपायर हुआ। एक में सिम्पटम सेम इसी तरह के, यानी जानवर जो है उसको मुँह खुर की शिकायत हुई बज़ाहिर, यानी देखने में मुंह पे दाने से बने, ज़ुबान पकी, जानवर ने खाना पीना छोड़ा और साथ वो कहते हैं कि मैंने टेम्परेचर नोट किया। यासर भाई ने टेम्परेचर नोट नहीं किया, इन्होंने खुद अपने तौर पे जो भी एहतियात की होगी वो की। वो कहते हैं कि मैंने टेम्परेचर नोट किया, 105 जो है उस जानवर को बुखार था, उसको फ़ीमेल का मुँह पका और 105 के ऊपर उसको बुखार था और उसकी हमने ट्रीटमेंट की और ट्रीटमेंट के बाद रिकवरी नहीं हुई। टेम्परेचर तो कंट्रोल हो गया, वो ये कहते हैं कि लेकिन जानवर खाने पीने के ऊपर बहाल नहीं हुआ और उन्होंने उसको दूध वगैरह भी नहीं पिलाया और नतीजतन जानवर जो है वो भी यही कहते हैं कि तकरीबन 2 दिन, यानी आज अगर जानवर बीमार हुआ है तो विद इन 48 आवर्स 48 घंटे के अंदर जानवर जो है वो एक्सपायर हो गया, मर गया। फिर तीसरा केस कुर्बानी के जानवर का है। वो ये कहते हैं कि लूज़ मोशन लगे हैं, जानवर को लूज़ मोशन लगे और खाना पीना छोड़ दिया, यानी जानवर सुस्त हो गया, पानी की तरह मोशन करता रहा। हमने जो है उसको स्कोर एक्स का सिरप जो है वो पिलाया, डॉक्टर को बुलाया, उसने इंजेक्शन वगैरह भी लगाए, लेकिन उसके बाद जो है वो जानवर ज़्यादा उसकी कंडीशन ख़राब हुई। वो जो है रात को हमने बंद किया और सुबह एक्सपायर था। बंद से मुराद बाड़े में छोड़ दिया उसको, जिस जगह पे वो रात को छोड़ते थे, और सुबह जो है वो मरा हुआ, यानी अकड़ा हुआ था। तो ये 3 केसेस इस हफ्ते के हैं, यानी पिछले 7 से 8 दिन के अंदर ये इस तरह से 3 जानवर एक्सपायर हुए हैं। अब इसकी जो बज़ाहिर सूरत हाल लगती है वो क्या है और इस तरह की सूरत हाल में हमने क्या करना है, ये भी मैं आपके सामने रख दूँ ताकि फार्मर जो है उनको नुकसान ना हो। आपको याद होगा ये सबसे पहले जो लास्ट केस मैंने आपके साथ डिस्कस किया है, ये लूज़ मोशन वाला, आपको याद होगा कि ये बकरा सामने खड़ा है वाइट, आज से तकरीबन हफ्ता 10 दिन पहले ही इसको भी लूज़ मोशन लगे थे। मैंने वीडियो भी अपलोड की है, पानी की तरह ग्रीनिश ये कर रहा था और मेरे पास कोई स्पेसिफिक मेडिसिन भी मौजूद नहीं थी लूज़ मोशन की, डायरिया की, मास वाए वो कॉट्रम जो साशे है वो था। बाकी मैंने एंटीबायोटिक जो भी इस्तेमाल किया, जो मेरे पास मौजूद था वो मैंने आपको दिखाया कि कौन सा मैंने इस्तेमाल किया और उसके साथ ताकत का इंजेक्शन लगाया। और ये कॉट्रम पाउडर जो है ये हाफ साशे मैंने इसको दिया था, दूसरी डोज़ भी देने की नौबत नहीं आई, एक ही डोज़ में जानवर रिकवर हो गया।
होता काम ख़राब तब है जब हम जानवर लूज़ मोशन में देखते हैं और हम उसको फौरी तौर पे उसको रिकवर करने की कोशिश नहीं करते, ट्रीट नहीं करते, कोई मेडिसिन नहीं देते। तो आपने जो भी आपके पास अवेलेबल एंटीबायोटिक मौजूद हो वो जानवर को 4 ml लगा देना है, 7 ताकत का इंजेक्शन लगा देना है, इंशाल्लाह रिकवरी हो जाएगी। उसके बाद आप जो उसकी मेडिसिन है वो अवेल कर लें, ले आएँ, फिर वो इस्तेमाल कर लें, फौरी तौर पर जो मौजूद है वो लगा देना है। अब जो दूसरी कंडीशन है ना मुंह खुर वाली, इसमें जानवर ने 3 से 4 दिन या 1 हफ्ते तक जानवर जो है वो रिकवरी के पीरियड से गुजरते गुजरते लगा देता है, रिकवर होते होते, यानी अपनी नॉर्मल हालत में आते आते उसे 7 से 8 दिन लग जाते हैं। और होता ये है कि हम जानवर चूँकि पहले 3-4 दिन तो बिल्कुल ही जानवर खा पी नहीं सकता होता, तो अगर खाए पिएगा नहीं तो उसकी एनर्जी जो है वो बहुत लो हो जाती है। एनर्जी लो होने की वजह से जानवर वीकनेस में जाता है और नतीजतन मर जाता है। हमने उन दिनों में जानवर को एंटीबायोटिक भी देना है, अगर टेम्परेचर है टेम्परेचर की मेडिसिन भी देनी है, और मुंह के जो पिंकी सी मेडिसिन मिलती है लगाने वाली वो भी लगानी है, जामनी कलर की जो भी आपको मिल जाए मुंह पे लगाने वाली। वो वेल ना हो तो वैसलीन जो है, ग्लिसरीन जो गले में हम इस्तेमाल करते हैं ग्लिसरीन, वो आप लगा सकते हैं मुंह के ऊपर, यानी दाने जो हैं वो ज़्यादा बढ़े ना और रिकवर हो जाएँ। और उसके साथ एंटीबायोटिक का इस्तेमाल आपने लाजमी करना है, और ख़ुराक जानवर को ज़रूर देनी है। ख़ुराक क्या देनी, क्योंकि मुंह खुर एक ऐसी चीज़ है, इसमें जानवर खुद खा पी नहीं सकता होता। ये चारा वगैरह खाने से कासर होता है जानवर, तो हमने उसको ये डोजेज के साथ साथ दूध पिलाना है। बड़ा अगर आपका जानवर है तो 3 टाइम उसको दूध पिलाएं लाजमी तौर पे। बड़ी बकरी जो है तो उसको हाफ kg दूध दें आप। ये 3 से 4 दिन का पीरियड है, जानवर रिकवर हो जाएगा अगर आप उसको ये चीज़ें देंगे। अगर नहीं देंगे तो वीकनेस की वजह से जानवर ने एक्सपायर ही होना है, जानवर क्या करेगा। और दूध देने का तरीक़ाकार ये है कि दूध को थोड़ा सा नीम गर्म करें, थोड़ा सा गर्म करके उसमें जो है वो चीनी डालें या गुड़ डालें, यानी मीठा डालें, उसमें 30-35 ग्राम मीठा डालें। अब ये जो शुगर है ना, यानी चीनी या गुड़ जो आप इस्तेमाल करेंगे, ये एनर्जी का सबसे क्विक सोर्स है, फौरी तौर पे जानवर को एनर्जी देगा, एनर्जी फराहम करेगा जानवर को, यानी उसे ताकत मिलेगी। जल्द से जल्द जो खुराक ताकत देती है वो ये शुगर ही है। ये बहुत जल्द जो है जानवर के जिस्म में डिज़ोल्व होती है, हल होती है और एनर्जी बन जाती है, और जानवर इससे ताकत महसूस करता है। तो अगर आप ये दूध जो है और इसमें थोड़ी सी हल्दी ऐड कर लें, 3 टाइम बेशक ना करें, 1 टाइम कर लें 1 चम्मच, और ये 3-4 दिन जानवर को लगातार ये पिलाएं, फिर 3-4 दिन के बाद जानवर इस एबल हो जाएगा कि वो थोड़ा बहुत खाना पीना शुरू कर देगा, फिर जानवर आपके बचेंगे। अदरवाइज़ अगर थोड़ी सी आपने गफलत की कि जानवर खा पी नहीं रहा, सिर्फ मेडिसिन आप दे रहे हैं और ख़ुराक का ख्याल नहीं कर रहे, उसकी एनर्जी का ख्याल नहीं कर रहे, जानवर डिहाइड्रेट हो जाएगा, एनर्जी की कमी हो जाएगी, पानी की कमी हो जाएगी, और नतीजतन जानवर जो है वो डेथ की जानब बढ़ जाएगा, मर जाएगा। तो मेरी समझ के मुताबिक ये जो काजेज़ हैं डेथ के वो ये हैं कि हम जानवर को फौरी तौर पे ट्रीट नहीं करते हैं और उसकी खुराक का ख्याल नहीं करते हैं मुँह खुर में, यानी हम उसको, वो खा पी तो नहीं रहा होता खुद, और ज़बरदस्ती या इस तरह लिक्विड शेप में हम उसे देने की कोशिश नहीं करते हैं। और इसमें घी अगर आप थोड़ा बहुत ऐड कर लेंगे 1 टाइम में तो वो ज़्यादा अच्छा होगा, वो छालों के लिए जो दाने बने उनके लिए भी और जिस्म में ताकत के लिए। तो ये ज़रूर अपने जानवर को इस्तेमाल करवाएं। दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब का हामी नासिर हो। फ़ी अमानिल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़।